एक हास्य व्यंग कविता अब नए नाम के साथ कोरोना सर्दी खांसी। आप सभी श्रोताओं को तहे दिल से नमस्कार। आपका और मेरा बना रहे सदैव मित्रवत व्यवहार, तो कृपया मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। यह विनती है आपसे बार बार। तो प्रस्तुत है हास्य कवि राजेंद्र कुमार सिंह के स्वर में यह कविता, जिसका शीर्षक है कोरोना सर्दी खांसी। धीरे धीरे उस दुरूह काल से उबर गए, धीरे धीरे उस दुरूह काल से उबर गए, या यूं पूरी तरह संभल गए। धीरे धीरे उस दुरूह काल से उबर गए, या यूं पूरी तरह संभल गए। कभी यही कोरोना के आगमन से इक्के दुक्के भीड़ दिखती थी बाजार में, अब दिखता सैकड़ों हजार में। कभी यही कोरोना के आगमन से इक्के दुक्के भीड़ दिखती थी बाजार में, अब दिखता सैकड़ों हजार में। क्योंकि अब कम हो गई शक्ति, ध्वस्त हो गया टावर। क्योंकि अब कम हो गई शक्ति, ध्वस्त हो गया टावर। कोरोना हो गई बूढ़ी, रहा नहीं अब पहले जैसा पावर। क्योंकि अब कम हो गई शक्ति, ध्वस्त हो गया टावर। कोरोना हो गई बूढ़ी, रहा नहीं पहले जैसा पावर। कभी इसी कोरोना का नाम सुन, कभी इसी कोरोना का नाम सुन, जीना हुआ था हराम। कभी इसी कोरोना का नाम सुन, जीना हुआ था हराम। कर देती थी एक झटके में काम तमाम, कर देती थी एक झटके में काम तमाम। पहुंचा देती थी शमशान, विकास का पहिया जाम। मच जाता चारों तरफ त्राहिमाम त्राहिमाम। कभी इसी कोरोना का नाम सुन, जीना हुआ था हराम। कर देती थी एक झटके में काम तमाम। पहुंचा देती थी शमशान, विकास का पहिया जाम। मच जाता चारों तरफ त्राहिमाम त्राहिमाम। कोरोना अब चलने लगी, कोरोना अब चलने लगी, कदम से कदम मिलाकर समानांतर। कोरोना अब चलने लगी, कदम से कदम मिलाकर समानांतर। पहले और आज में बहुत अंतर, पहले और आज में बहुत अंतर। बेफिक्र होकर कर रहे काम, बेफिक्र होकर कर रहे काम। निभा रहे अपना धर्म कर्म। बेफिक्र होकर कर रहे काम, निभा रहे अपना धर्म कर्म। ये तो प्रकृति का नियम है, लंबे समय तक रहता नहीं इतना कोई बेरहम। बेफिक्र होकर कर रहे काम, निभा रहे अपना धर्म कर्म। ये तो प्रकृति का नियम है, लंबे समय तक रहता नहीं इतना कोई बेरहम। पहली या दूसरी बार जब भी कोरोना आई, पहली या दूसरी बार जब भी कोरोना आई, जमकर अपना धाक जमाई। पहली या दूसरी बार जब भी कोरोना आई, जमकर अपना धाक जमाई। रहा न जो बचकर, रहा न जो बचकर, हो गई उसकी एक पल में विदाई। रहा न जो बचकर, हो गई उसकी एक पल में विदाई। यह नियम है, पहले पहल को ही कोई जाता है। यह नियम है, पहले पहल कहीं कोई जाता है। अपना प्रभाव जमाता है, फिर धीरे धीरे शांत हो जाता है। यह नियम है, पहले पहल कहीं कोई जाता है। अपना प्रभाव जमाता है, फिर धीरे धीरे शांत हो जाता है। अब प्रभाव हो गया कम, अब प्रभाव हो गया कम, पड़ गई बिल्कुल ही नरम। अब प्रभाव हो गया कम, पड़ गई बिल्कुल ही नरम। फिर भी इस पर यही कहना है, फिर भी इस पर यही कहना है, वैक्सीन लगा हो फिर भी बच कर रहना है। फिर भी इस पर यही कहना है, वैक्सीन लगा हो फिर भी बच कर रहना है। अभी भी हम नहीं हैं 100% संतुष्ट, अभी भी हम नहीं हैं 100% संतुष्ट। कब पलटी मार दे ये दुष्ट। अभी भी हम नहीं हैं
100% संतुष्ट, कब पलटी मार दे ये दुष्ट। मास्क लगाते रहिए, दूरियां अपनाते रहिए, इस विषय पर कुछ मत कहिए। मास्क लगाते रहिए, दूरियां अपनाते रहिए, इस विषय पर कुछ मत कहिए। इतना तो तय है, रही नहीं पहले जैसा बेदर्दी। इतना तो तय है, रही नहीं पहले जैसा बेदर्दी, चलती नहीं उसकी मर्जी। इतना तो तय है, रही नहीं पहले जैसा बेदर्दी, चलती नहीं उसकी मर्जी। क्योंकि कोरोना हिंदुस्तान से वापस जाने वाली नहीं। क्योंकि कोरोना हिंदुस्तान से वापस जाने वाले नहीं। हो गई अस्थायी रूप से, हो गई अस्थायी रूप से अपने देश की वासी। हो गई अस्थायी रूप से अपने देश की वासी। हो गया अब उसका नया नाम, हो गया अब उसका नया नाम कोरोना सर्दी खांसी। कोरोना सर्दी खांसी, कोरोना सर्दी खांसी। नमस्कार। अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए आग्रह के साथ।